तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे काइन मास्टर के बारे में। काइन मास्टर के क्या होता है कि कोई वीडियो एडिट करते समय क्या होता है कि लास्ट में जाते आवाज़ एकदम से कम होने लगता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, जैसे कि मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ ये वीडियो। जैसे कि मैं एडिट कर रहा हूँ और एडिट करते करते मैं लास्ट में आ गया और यहाँ से अगर देखता हूँ तो देखिए, एक बार आप लोग सुन लीजिए। क्या होता है कि यहाँ लास्ट से आवाज़ धीरे धीरे कम होने लगता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, अगर आप लोग को नहीं होता है तो मैं इस वीडियो में बता दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। और क्या होता है कि ये कोई प्रॉपर प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग यहाँ से बाहरी से प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाता है, और कहीं से भी देखते हो तो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाता है। न तो यहाँ से होता है और न तो इधर से होता है। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करिए। प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली आपको जिस भी वीडियो को एडिट कर रहे हैं उस वीडियो पे जाना है और उस वीडियो के लास्ट में चले जाना है। और वीडियो के लास्ट में जाने के बाद आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ नीचे में। तो इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो वहाँ आपको दिख जाएगा 3 ऑप्शन आपको दिख जाएंगे। एक ऑडियो, दूसरा वीडियो और तीसरा एडिटिंग का। तो सिंपली आपको ऑडियो पे ही क्लिक रहने देना है, न कि आपको वीडियो पे एडिटिंग पे क्लिक करना है। और थोड़ा इधर से स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ लिखल दिख जाएगा ऑडियो फेड आउट, और यहाँ दिख जाएगा आपको ऑन। तो सिंपली से इसे ऑफ कर देना है। जैसे कि देख लो मैं इसे ऑफ कर दिया, और जैसे ही आप लोग ऑफ करोगे तो आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर वीडियो आप लोग को पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँ। तो मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।